अस्सलामुअलैकुम। आज हम जिस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं वो MI की USB डेटा केबल है। तो ये डेटा केबल बेसिकली चार्जिंग के लिए इस्तेमाल होती है। ये इसका बॉक्स है, तो आप देख सकते हैं MI कंपनी की, और 120 सेंटीमीटर साइज है इसका। ये टाइप C में अवेलेबल है अभी जिसका रिव्यू होने जा रहा है। MI USB डेटा केबल नाम है। थोड़ा सा बॉक्स ख़राब हालत में आया है लेकिन चलने कुछ नहीं होता। तो इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके मतलब क्या है। वैसे इसके बॉक्स को एक मरतबा रीड कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि चार्जिंग के लिए इस्तेमाल होती है और मोबाइल के साथ काम करने के लिए इस्तेमाल होती है। MI की क्वालिटी नॉर्मली अच्छी होती है, तो स्टर्डी और ड्यूरेबल है, ठीक है। और इसके अलावा काफ़ी डिवाइसेस के साथ कंपेटेबल है। इसके अलावा अगर बैक साइड पे जाएं तो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी हुई है दूसरी चीज़ों की। 120 सेंटीमीटर में है, यानी ये 1.2 मीटर की केबल है। तो इसको खोलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये डब्बा खुल गया इसका। तो ये मैंने अपने भाई के लिए मंगवाई थी, उसको एक डेटा केबल चाहिए थी। तो MI से एक्सपेक्टेशंस आप अच्छी रखते हैं आमतौर पे। तो इसको बाहर निकालते हैं। इसका बॉक्स भी असूली तौर पे काफ़ी बेहतर है बाकियों से। तो ये अब निकल आई है बाहर। तो अब देख सकते हैं कि इसके अंदर ये बेसिकली प्लास्टिक पैकेजिंग में आई हुई है। इसको बाहर निकालते हैं और ये फिक्स हुए हुए अंदर। चीज़ ये अच्छी है, पता चल रहा है, क्वालिटी बता रही है। चीज़ को पकड़ने के बाद आप बता सकते हैं कि ये चीज़ अच्छी है। ये रबर बैंड लगा हुआ है इसके साथ। तो ये मैं आपको डेटा केबल चेक करके भी दिखाऊंगा। अभी ये 1.2 मीटर है और काफ़ी मुनासिब लेंथ है। टाइप C है, चला के दिखाऊंगा। क्वालिटी अच्छी है इसकी। ब्लैक रंग कलर है इसका और बड़ी मुनासिब चीज़ है ये। शुक्रिया। मैंने आपको कहा था कि मैं आपको दिखाऊंगा कि वायर की वर्किंग किस तरह की है। तो ये वो वायर है, MI की ब्रांडिंग हुई भी है। ये 120 सेंटीमीटर है, आप देख सकते हैं। मैं अक्सर चीज़ों की प्राइस बताना भूल जाता हूँ। इसकी प्राइस बहुत मुनासिब थी। ये 140 रुपीज़ की मुझे पड़ रही है। डिलीवरी के साथ ये मुझे 160 रुपीज़ की पड़ी थी। तो हम 140 थी या 180 थी, 180 आप रखें, ठीक है। तो अब हम इसे टेस्ट करने लगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक्सटेंशन ले आते हैं जहाँ पे ये वायर को लगाना है। हमने सॉकेट पे लगा देते हैं। अच्छा, ये हमारे पास सॉकेट पे लग गई और अब हम फोन पे टेस्ट कर लेते हैं। ये मेरे पास पोको का फोन है और बिस्मिल्लाह इस पे इसको एंटर करके देखते हैं। तो ये चार्ज करना शुरू हो गई है और ये फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड वायर है। आप देख सकते हैं ये टर्बो चार्ज पे फोन आ गया और 2 एम्पेयर्स ये क्लेम करते हैं, लेकिन ये 2 एम्पेयर से भी ज्यादा इस वक्त कर रही है क्योंकि टर्बो चार्ज लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो ये इस वायर के मतलब था। तो बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह का आपके पास कोई सवाल हो, कोई चीज़ हो, ज़रूर पूछिएगा। चैनल पसंद आए तो ज़रूर इसे लाइक कर लीजिएगा वीडियोस को। और शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।